हाय फ्रेंड्स, सर्दियों में खांसी जुकाम होना आम बात है। गले में खराश रहता है तो आज हम बनाएंगे अदरक मुलेठी वाली चाय। मुलेठी में बहुत ही हेल्थ बेनिफिट है और ये चाय आपको बहुत अच्छा लगेगा जब आप बना के पियोगे सुबह सुबह। सर्दियों में चाय सभी को अच्छा लगता है तो आप अदरक मुलेठी वाली चाय एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। चलिए बनाना शुरू करें। तो इसके लिए हमने ले लिया है ये कुछ इंग्रेडिएंट जैसे चाय पत्ती आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। स्वाद अनुसार चीनी लेंगे और ये मुलेठी, ये पान जो बेचता है ना, पनवारी के दुकान में मिल जाएगा या कोई भी ग्रोसरी बेचने वाले दुकान में मिल जाएगा। 1 इंच अदरक और 2 कप बना रहे हैं तो चाय, 2 कप पानी, 2 कप मिल्क लिया है। मिल्क मैंने उबाल के ले लिया है। ये सारे इंग्रेडिएंट हैं। सबसे पहले फ्राई पैन में मैंने पानी डाल दिया। ये 2 कप पानी है। पानी को पहले उबाल लेंगे, बॉईल कर लेंगे और जैसे पानी में उबाला आ जाएगा, बॉईल आ जाएगा तो हम इसमें जो अदरक मैंने दिखाया था वही अदरक हमने कूट के डालना है। और अदरक और पानी को भी 30 सेकंड के लिए उबालना है। उबालने के बाद जैसे अदरक मिल जाएगा पानी में तो हम डाल देंगे चाय पत्ती को अच्छे से उबालना है। ये देखिए अच्छा कलर आ गया, चाय अच्छे से उबल गया है और चाय का कलर बहुत अच्छे से आ गया है। अभी हम इसमें डालेंगे मिल्क मैंने उबाल के ले लिया है, उबले हुए मिल्क यूज़ किया है और इसमें डाल देंगे और अच्छे से उबाल लेंगे। और मुलेठी डाल देंगे और चीनी डालेंगे। चीनी की जगह आप गुड़ भी डाल सकते हो। गुड़ वाली चाय की रेसिपी मेरे चैनल पे है, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। मुलेठी में इतना हेल्थ बेनिफिट है। इसमें ये पेट के लिए भी बहुत अच्छा होता है, लीवर के लिए अच्छा होता है, गले के लिए अच्छा है ही है। मैं खुद इसका उपयोग किया था तो मैं इसीलिए आप लोगों के साथ ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ। मुलेठी डालने के बाद आप 1 मिनट अच्छे से उबालिए। उबालने के बाद ये देखिए हाई फ्लेम में उबालना है। उबालने के बाद अच्छे से कलर आ जाएगा और बहुत अच्छा चाय बन के तैयार हो जाएगी। तो हम इन्हें छान लेंगे और गैस बंद कर देंगे। ये देखिए आप देख पा रहे हैं चाय का कलर इतना बढ़िया आया हुआ है और ये चाय पीने के लिए भी बहुत ही टेस्टी है। सुबह सुबह इस तरह की चाय बना के आप पीजिए, सर्दी खांसी जुकाम बिल्कुल आपका ठीक हो जाएंगे। तो ये हमारा चाय बन के तैयार हो गया है। अभी हम गैस बंद कर देंगे और छान लेंगे। ये देखिए हमारी अदरक मुलेठी वाली चाय बन के तैयार है और इस चाय की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आएंगे। सर्दियों में चाय सभी को पसंद आते हैं तो चाय एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। ये देखिए देखते ही पीने का मन कर रहे हैं ना। बहुत ही टेस्टी चाय बन के तैयार है। आज की अदरक मुलेठी वाली चाय की रेसिपी अगर पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलना। आपका लाइक और कमेंट मेरे लिए बहुत ही महत्व रखते हैं और इस तरह से अच्छी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी नहीं भूलना। और मैं मिलूँगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्ते, बाय बाय।